माँ क्या हुआ, क्यों रो रही हो? बेटा मुझे गोवा देखने का मन है रे, जा मेरे लिए हेलीकॉप्टर ला दे। ठीक है माँ, मैं अभी लाता हूँ। आज तो मैं माँ के लिए बढ़िया सा हेलीकॉप्टर लाकर ही रहूंगा। ओए फटीचर, कहाँ घुसा चला आ रहा है, मरना है क्या? मैं हेलीकॉप्टर के बिना नहीं जाऊंगा। ये रहा हेलीकॉप्टर, चलो अब जल्दी माँ के पास लेकर जाना है। माँ देख, मैं ले आया तेरा हेलीकॉप्टर, अब गोवा चलेंगे। वाह बेटा, तूने तो मेरा सपना पूरा कर दिया रे।